નમસ્કાર ધોરણ દસના વાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે આ વિડીયો લેક્ચરની અંદર તમારું હિન્દી વિષયનો પાઠ નંબર સત્તરમાં છે કાશ્મીર એમનું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ સ્વાધ્યાયનું સોલ્યુશન આ વિડીયો લેક્ચરમાં જોવાના છીએ સાથે સાથે એક નાનકડી વાત કરી દઈએ નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર આપણે આપણા વોટ્સએપ ગ્રુપની એક લિંક આપેલી છે ત્યાંથી તમે આની પીડીએફ ડાઉનલોડ કરી શકો છો તો જોયો પ્રશ્ન નંબર પહેલો निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक-एक वाक्य में लिखिए ज्यों पहलू कवि ने नावों की नगरी किसे कहा है तो कवि ने नावों की नगरी कश्मीर को कहा है बीजू कश्मीर की हवा क्या गाती है तो कश्मीर की हवा गीत गाती है त्रीजू जंगल में किन-किन के बीच होड़ लगी है तो जंगल में तितली और हरी के बीच होड़ लगी है चौथा कवि को चश्मे और फूल कैसे लगते हैं तो कवि को चश्मे और फूल रुमानी जैसे लगते हैं। बीजू निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो-तीन वाक्य में लिखिए, ज-पहलू कश्मीर में सुबह किस तरह होती है? तो कश्मीर में सुबह बड़ी प्यारी होती है। कश्मीर में जब सुबह होती है तो ऐसा लगता है कि जैसे सनसन करती शीतल हवा गीत गा रही हो। भौरों की गुंजार शहनाई के सुर जैसी लगती है। झील के किनारे सूरज की किरणें अत्यंत सुंदर लगती है बीजू कश्मीर की रक्षा के लिए कवि क्या कहते हैं तो कवि के अनुसार कश्मीर भारत की बर्फीली पगड़ी की तरह है कवि कहते हैं कि कश्मीर पर कभी भी किसी भी तरह की आंच नहीं आनी चाहिए कश्मीर की रक्षा करने के लिए हमें हमेशा तैयार रहना चाहिए कश्मीर का ध्वज हमेशा लहराते रहना चाहिए कश्मीर में हवा चलने पर वातावरण कैसा होता है तो कश्मीर में हवा चलने पर वातावरण शुद्ध हो जाता है कश्मीर की हवा में गीत संगीत के स्वर का आभास होता है भवरों की गुंजाल सहनाई जैसी लगती है चौथु पश्मीना ध्वज पश्मीना ध्वज से कभी क्या क्या तात्पर्य है तो पश्मीना ध्वस् कवि का तात्पर्य है कि पश्मीना से बना हुआ हमारा तिरंगा हमारा राष्ट्र ध्वज यह ध्वज हमारे देश की आन बान और शान है यह हमारे मान का प्रतीक है पांचवों कवि ने कश्मीर को नावो की नगरी क्यों कहा है तो कश्मीर की नदियाँ झीलों और सरोवरों में सैलानी नौका विहार का, का आनंद लेते हैं नावे कश्मीर की पहचान है त्रिजु निम्नलिखित प्रश्न के पांच छह वाक्य में उत्तर लिखिए जमा पहलू कवि कश्मीर दर्शन के लिए आवाहन देते हुए कश्मीर का कैसा चित्र प्रस्तुत करते हैं तो कवि कश्मीर दर्शन के लिए आवाहन करते हैं कवि कहते हैं कि कश्मीर की प्राकृतिक सुंदरता और जलवायु मन को मोह लेते हैं कश्मीर फूलों की घाटी और नावों की नगरी है यहाँ पर अनेक सरोवर और झीले है पर्यटन का यहाँ आकर नौका विहार का आनंद लेते हैं यहाँ का सालीमार बाग अत्यंत सुंदर है यहाँ पर सुबह और रात्रि का दृश्य अत्यंत लुभावना होता है घाटी की घास मखमली गालीचे का एहसास दिलाती है यह यहाँ पर कहीं पर भी बसती है तो कहीं पर वीराना फैला हुआ है घाटी में देवदारू के पेड़ अपनी शोभा बिखेरे हुए हैं कश्मीर में अमरनाथ की पवित्र गुफा और शेषनाग सरोवर है इस तरह कवि कश्मीर की सुंदरता का वर्णन करते हुए कश्मीर दर्शन का आमंत्रण देते हैं चौथा निम्नलिखित शब्दों के पर्याय शब्द जमा पवन तो समीर और हवा तथा से पंछी तो खग तथा से चम्मच तो बाग तथा से सॉरी चमन तो बाग तथा से आलम तो जगत और संसार तथा मल्लाह तो नाविक अथवा खेवट तथा मौसम तो तथा ऋतु મસહરી તો મચ્છરદાની સબનમ તો ઓસ થશે વિરોધી શબ્દ લખવાના છે બર્ફ તો બર્ફીલા હિમ તો હિમાની મખમલ તો મખમલી ઓર સ્વર્ગ તો સ્વર્ગીય તો મિત્રો આ હાથું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ નાનકડી એવું સોલ્યુશન સ્વાધ્યાયનું થેન્ક યુ વેરી મચ ફરી મળીશું નેક્સ્ટ વિડીયો લેક્ચરમાં આવા જ એક સોલ્યુશન સાથે ત્યાં સુધી આવજો જય હિન્દ જય ભારત